स्पोर्ट्स ने आपको पहचान दी है, अगर आपका खेल ही खराब हो जाएगा तो फिर बाकी आप करियर में क्या करें? अगर हमारा खेल खराब होने से अगर लाखों लड़कियों का अगर खेल अच्छा हो सकता है तो हम प्राउडली अपना खेल खराब करने के लिए तैयार हैं जी। मेरे अंदर रब, मेरे बाहर रब, दिल सच्चा ते फिक्र क्यों